मम्मी। हाँ बेटा। आप ना रोज खाना बनाती है, आज मैं आपको खाना बना के खिलाऊंगा। अरे वाह, मेरा बेटा तो बड़ा प्यारा है। हाँ बस आप मुझे बताते रहना कि क्या क्या करना है। अच्छा ठीक है, मैं बता दूंगी। मम्मी चिकन में मसाला बना दिया, अब बताओ क्या करना है। अच्छा बेटा, अब ना फ्रिज में 1 घंटा रख दो। ठीक है मम्मी। अबान, हाँ ये घंटा फ्रिज में क्यों रखा है? अरे मम्मी आपने ये तो कहा था 1 घंटा फ्रिज में रखना है, तो मैंने रख दिया। अरे नालायक, मैंने बोला था चिकन को 1 घंटा फ्रिज में रख दे, ना कि घंटा फ्रिज में रख दे। अरे तो पूरा बोलना चाहिए था ना कि चिकन फ्रिज में रखना है। बेवकूफ।